जुकाम हद से ज्यादा बढ़ जाए तो समस्या खड़ी हो जाती है। ऐसे में आपके लिए आज हम आसान उपाय बताने जा रहे हैं। इसे आजमा कर आप तगड़े से तगड़े जुकाम को भी मात दे सकते हैं। जुकाम होने पर काली मिर्च, गुड़ और दही मिलाकर खाएं, इससे बंद नाक खुलती है। वहीं रोज रात को उबाल कर आधा किया हुआ जल गुनगुना कर पीने से जल्दी फायदा होगा। सौंठ, पीपली, बेल का गुदा और मुनक्का को 1/4 होने तक पानी में उबाल लें। इसे छानकर उतना ही सरसों का तेल डालकर फिर उबालें। जब पानी हवा में उड़ जाए तब उतार कर ठंडा कर लें। अब इस मिश्रण का 1 बूंद नाक में डालें, जिससे आपकी जुकाम की लगातार चलने वाली छींकें बंद हो जाएंगी। बात करेंगे दूध में जायफल, अदरक और केसर डालकर खूब उबालें। अब आधा हो जाने पर दूध में तब आप गुनगुना करें इसे, और गुनगुना हो जाने के बाद जुकाम की समस्या में इसे पिएंगे तो आपको राहत मिलेगी। वहीं 7-8 काली मिर्च को घी में तड़का लें और फिर फटाफट खाते जाएं। ऊपर से गर्मा गर्म दूध या फिर पानी पिए तो जुकाम से लड़ने में शक्ति बढ़ेगी और कफ खुलेगा। आखिरी उपाय में बात करूं तो आपको बता दूं, पान के रस में लौंग व अदरक का रस मिलाएं, फिर उसमें शहद के साथ पिएं, जुकाम गायब हो जाएगा। तो ये कारगर उपाय हैं जो बड़े से बड़े जुकाम को भी मात दे सकते हैं। आप भी आजमाएं और सर्दियों में जुकाम, खांसी और कफ से राहत पाएं। क्यूरेन हेल्थ टेक से अंकुर अस्थाना की रिपोर्ट।